नमस्कार, मेरा नाम है जिया और आप देख रहे हैं चैनल द विवरण। कुछ दिनों से सिटीजन अमेंडमेंट बिल की वजह से, यानी कि कैब की वजह से, बहुत सारे लोगों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। जगह जगह पे इसी वजह से प्रोटेस्ट और नारेबाजी देखने को मिल रही है। हमें किसी से कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ हम अपना मान चाहते हैं। जामिया के अंदर सारे छात्र सड़कों पे हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का हाल और बेहाल है, क्योंकि इंटरनेट को वहाँ पर पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इंफॉर्मेशन हमारे तक पहुँच नहीं रहा। और साथ ही मैं खुद दिल्ली विश्वविद्यालय की छात्रा हूँ, और दिल्ली विश्वविद्यालय के अंदर भी लगातार दो दिन से सिटीजनशिप एक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहा है। Your name, please? Yeah, I am Sheba Aslam Fahmi, and I am a writer, journalist. All right. So, what is this protest about, and why are you here today? Yeah, we are protesting this new act, that is Citizen Amendment Act, combined with NRC, and we are protesting silently. We are trying not to give any chance to the government, to the administration, city administration, that there was any kind of ruckus or mayhem. So we have decided to keep it a silent movement. Only few speakers would come, and they will share what they feel, and a few shayari and poetry would be, you know, shared. That's it. Do you think that Muslims are being targeted by this bill? Yeah, it is not about Muslims only. Every weaker section, every deprived, marginalized is being targeted by this bill, because who don't have the documents? Right. So this, the question is, people have to think about it, that who don't have the document, those who do not have the wherewithal, right, to preserve them, to have them in safe custody, those who suffer from floods. Those who are the tribal people of our country, those nomadic tribes, and all these people do not have, and the poorest of the poor, who have nothing to prove, who have nothing to take, who have no interaction with the formal system, so they don't have documents. And this government is trying to create a shaft, a rift between the on the basis of class. So wealthy Muslims or Hindus or Christians, everybody is safe here. Who is endangered? Only those who belong to the below poverty lines, or the extreme poor who have nothing. So do you think the image of the constitution has been tarnished by the central government? Yeah, very much. The very basic has been hit by this government, and they have been hitting it again and again. Every time they have, you know, they believe in some kind of giving shock treatment to the people. So they believe in some kind of this spectacle. They want to do something that first the people have to go into coma or into some kind of shock, and then they regain their consciousness, and then they think what has happened to them. Since this government has come, and in the last tenure also, you have seen that Modi ji has had enough of the mandate to do anything good he wanted to do, but he decided not to do any good for the people. What he did was that land acquisition bill, what he did was notbandi, what he did was GST. You know, एक सरपट दौड़ती इकोनॉमी के दोनों पैर तोड़ दिए इस आदमी ने, आप ये सोचिए। सो दिस मैन इज रियली हानिकारक फॉर द सोसाइटी, फॉर द कम्युनिटी, फॉर द नेशन। और हम लोगों को अब सोचना पड़ेगा कि ये किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, लेकिन यू नो ही हैज समहाउ गिवन दिस फीलिंग अमंग मासेस दैट ही इज ओनली डूइंग थिंग्स अगेंस्ट मुस्लिम्स, विच इज नॉट ट्रू। एवरीवन इज सफरिंग, इट इज नॉट ओनली दैट मुस्लिम्स आर सफरिंग ओनली, एवरीवन इज सफरिंग। लेकिन हमारा देश तो ये है कि नोटबंदी में पड़ोसी भी खड़ा है, इसलिए हम भी खड़े हैं। तो ये जो हमारे अंदर जो हमारी अपनी कमी है, उसका उसने फायदा उठाया है। तो इस सरकार को हमें ये बताना है कि नाउ पीपल हैव रियलाइज्ड दैट यू कैन नॉट प्ले यू नो दिस काइंड ऑफ डर्टी ट्रिक्स अमंग पीपल, एंड यू कैन नॉट डिवाइड पीपल। इट इज नाउ पीपल वर्सेस गवर्नमेंट। Alright. What about this B370 article, or be it this citizen amendment bill, now the NRC? What are your takes on these kind of bills through the central government? You know, NRC 370 was in any way 370 was ineffective, and it was dovetailed and watered down to the level of nothingness. True. Right? It was hardly anything. It hardly mattered. But he wanted to humiliate the whole population of one of the state. He wanted to do thing in that arbitrary way.
manner, in that irrational manner, where he can tell his bygone friends that see what we can do to a whole community, right, to the crores of people. So it is the basically the idea is to humiliate. It is not about taking away something in particular. 35A and 370, yeah, was in any ways, they were not. This whole argument that Kashmiri women could not marry outside, no, they could marry. Yeah. Only those who were looking for the jaidad, for the property, yeah, of Kashmiri women, only they were quite were feeling that, okay, now it is for us that we can go ahead, mm-hmm, and we can acquire the jaidad as well, the right, properties, the family property. So it is, mm-hmm, about that. Everything else, I mean, all these measures, if you ask the trading community, if you, yeah, are the manufacturing community, if you ask the businessman, everyone is speaking out. Rahul Bajaj Sahab has spoken out. Mm. Kiran Majumdar Shah has spoken out. And Infosys is already suffering for speaking against his policies. Mm-hmm. So we have to realize that he is not good for anybody except for the two Gujju businessmen. Okay, what is your appeal to the normal citizen of this country? What should they take as a responsibility right now at this point of time? As far as appeal is concerned, that it is high time that we realize कि हम लोगों को आइडेंटिटी में बांट करके सरकार फ़ायदा उठा रही है. दिस डिवीजन ऑन द बेसिस ऑफ आइडेंटिटी इज बेस्ड ऑन बर्थ इज समथिंग इज सच अ फॉल्ट लाइन इन इंडिया दैट गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू प्ले आउट एंड दे आर ट्राइंग टू डिवाइड पीपल सो दैट वंस वी आर डिवाइडेड वी आर इन स्मॉल स्मॉल पॉकेट्स एंड देन दे कैन डू वॉट एवर दे वॉन्ट टू डू विद दैम. इट इज फॉर द फर्स्ट टाइम इन दिस कंट्री देर इज government has decided not to give any data on the suicides of the farmers. Nobody is talking about that, right. No data on lynchings of the poor, of Dalits and Muslims. No data on rapes also now. So this government has divided us for its own convenience. It is for us to understand the game plan and come back, get united and understand what government is doing to us. And let us come back to the basic topics, basic issues that that people are facing, that is of education, health and economy, which is very important. Thank you. Thank you so much for speaking to us. Welcome. Thank you. Ji, aapka naam? सीमा ताहिरा. आप आज क्यों आए हैं यहाँ पे प्रोटेस्ट करने? प्रोटेस्ट करने के लिए मुझे लगा ज़रूरत है हम लोगों को आगे बढ़ने की, क्योंकि मोदी जी की जो तानाशाही चल रही है उसके अगेंस्ट हमें आना चाहिए था. और मुझे लगता है ये हमें जब ही आना चाहिए था जब कश्मीर में 371 हुई थी, और हम जब लोग इकट्ठा नहीं हुए तो शायद मोदी जी को और अमित शाह को ये लगा कि हम लोग कमज़ोर हैं, तो हम उनको ये जताने आए या बताने आए कि हम लोग कमज़ोर नहीं हैं. हम जब अपने में आ जाते तो हम बहुत कुछ कर जाते हैं. जो हमारे पुरखों की आज़ादी कराई थी उन लोगों की जगह है, हम उसका सबूत देंगे कि हम नेशनलिटी है या नहीं है. ये होते कौन है हमसे मांगने वाले? इनको हमने जनता ही बनाती है, जनता ही गिराती है. जिस जनता ने इन्हें बनाया, आज उस जनता से वो सबूत मांग रहे हैं कि आपकी नेशनलिटी है. वोट लेते टाइम तो आपने कुछ नहीं मांगा था, आज आप मांग रहे हैं. किस बिहा पर मांग रहे हैं? ये आपकी जागीर नहीं है, ये हिंदुस्तान है. ये वो देश है जहाँ हर तरह के मज़हब हैं, हर तरह के लोग हैं, और जो मिली जुली गंगा जमुना तहजीब है ये उसको ख़त्म करना चाहते हैं. हम उसको ख़त्म नहीं होने देंगे. जब आज़ादी की लड़ाई हुई थी तब ये कहाँ थे? इनका तो वजूद भी नहीं था. इनके पुरखों का कोई वजूद है तो वो हमें बताएं. हमारे पास सबका वजूद है, हमारे पास सब कुछ है, मगर हम उनको नहीं देंगे जो ठेकेदार बन रहे हैं मुल्क के. ये ठेकेदार बन रहे हैं मुल्क के. ये मुल्क में सिर्फ कांग्रेस को निशाना बनाने के लिए कभी मुसलमान को लेकर आते हैं, कभी पाकिस्तान को लेकर आते हैं, कभी किस चीज़ को लेकर आते हैं. इनके पास काम नहीं है. इन्होंने इंडिया के लिए किया क्या? हिंदुस्तान के लिए इनके पास हिंदुस्तान को करने के लिए कुछ भी नहीं. रोज़गारी जहाँ चल रही है, जहाँ लोग परेशान हैं, वैकेंसी इनके पास इतनी है, ये वैकेंसी नहीं निकाल रहे. ये इस बारे में नहीं सोच रहे, ये सोच रहे हैं कि मुल्क को हम कैसे चलाएं. तो इसका मतलब ये अपना जो हमारी गलती है, हमने नाअहल जाहिलों को सीट पर बिठाया है और वो हमारा जाहिलों समझ नहीं पा रहे हैं और वो हमारा नुकसान करने पर तुले हुए हैं. अगर इन जाहिलों को हमने बिठाया है तो हम इन जाहिलों को उतार भी सकते हैं. ये इनकी जागीर नहीं है. हिंदुस्तान हमारा है. हर उस इंसान का जो हिंदुस्तान में रहता है, हर उस नागरिक का है जो हिंदुस्तान में आया था.
आज ये अगर 70 साल का रिकॉर्ड मांग रहे हैं तो मैं इनसे कहती हूँ मुझे 5 साल का रिकॉर्ड दीजिए। आपने क्या किया हिंदुस्तान के लिए? जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था सुई तक नहीं बना सकता था, सुई तक नहीं बना सकता था हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ था। और आप बात करते कि हिंदुस्तान ने किया क्या है, यहाँ हुआ क्या है, इतना सब कुछ चेंज हो गया, सब मिलजुल के रहते हैं, आपको हजम नहीं हो रहा कि यहाँ पर मिलजुल के मोहब्बत से रहें? ये हजम नहीं हो रहा इनको, इनको ये दिखाएंगे कि हम में कितनी आपस में मोहब्बत है, प्यार है, जिसको हम ख़त्म नहीं कर सकते। जितना जोर लगा लें ये हिंदुस्तान को नहीं बांट सकते, क्योंकि हर आदमी के दिल में हिंदुस्तान बसता है। मैं सुल्तानाबाद जामा मस्जिद से। आज आप क्यों प्रोटेस्ट करने आए हैं, आप क्या वजह है? मैं इंसानियत के नाते यहाँ आई हूँ, जो जिन्होंने ये जुल्म किया है जामिया में स्टूडेंट के ऊपर, तो ये तो जुल्म की इंतहा हो गई है और हम ये जुल्म सहने वाले नहीं हैं। अगर क्योंकि ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है, संविधान के ख़िलाफ़ है, और हिंदुस्तान में सदियों से हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सदियों से रहते चले आ रहे हैं और गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल पूरी दुनिया में दी जाती है, और ये हमारी गंगा आपसी प्यार मोहब्बत को ख़त्म करना चाहते हैं। तो ये याद रखें कि अब इनकलाब शुरू हो गया है। 2 दिन पहले मोदी जी गिरे थे और अब तो इस इनकलाब में बह जाएंगे, तो डूब जाएंगे। तो मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि हम ये प्रोटेस्ट जारी रखेंगे और हम साथ हैं। और आपकी अपील क्या है लोगों से, नॉर्मल सिटीजन ऑफ दिस कंट्री? ये हम बिल्कुल ये बिल संविधान के खिलाफ है, इंसानियत के खिलाफ है, और हम इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। योर नेम प्लीज? अमित। ओके, व्हाई आर यू हियर टुडे फॉर द प्रोटेस्ट? सो ऑब्वियसली वी आर हियर टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट CAA, व्हिच इज एक्चुअली अ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एंड विच हैज़ पास बाई द पार्लियामेंट, नाउ इट हैज़ बिकम अ लॉ। तो उसी को अपोज करने आए हैं। ये जो कानून है कम्प्लीटली काला कानून है, क्योंकि ये कम्प्लीटली हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बेसिक स्ट्रक्चर को ही चैलेंज कर रहा है, उसके खिलाफ जाता है। और सबसे बुरी बात ये है कि जो हमारे देश का एक सेकुलर फैब्रिक है उसके खिलाफ जाता है ये कानून। इसी के लिए हम यहाँ प्रोटेस्ट के लिए इकट्ठे हुए हैं। डू यू थिंक द इमेज ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन टार्निश्ड बाय द बीजेपी गवर्नमेंट? बिल्कुल बिल्कुल, ये क्योंकि सबसे बुरी बात ये है कि जिस तरीके से ये इस काले कानून को पास किया गया है, ये कहीं ना कहीं जो हमारी कम्युनल हार्मनी थी उसको डिस्टर्ब भी कर रहा है, और पूरी दुनिया में हमारी बहुत ज़ोर से फजीहत हो रही है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बार बार ये बात कह रहा है कि ये हमारे खिलाफ जा रहा है, ये एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है। और यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कहा है दो चीज़ों की कि मोदी और शाह को अमेरिका में आने के लिए रोक लगाएंगे। Okay, what about the amendment bill? Do you want it to be revoked completely or do you want the amendments in there? बिल्कुल, मैं यही चाहता हूँ कि सबसे पहले तो मैं ये चाहता हूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट है इसके ऊपर कॉग्निजेंस ले और जितनी जल्दी हो उसको इस लॉ को स्ट्राइक ऑफ करे, क्योंकि इस तरह की कानून अगर चलती रहेगी तो क्या होगा? हमारा जो इतना अच्छा गंगा जमुनी तहजीब है कहीं ना कहीं कम्युनल डिसहार्मनी क्रिएट होगी, और ये जो है पूरा हिंदुस्तान है जल ही रहा है इस प्रोटेस्ट की वजह से, और किस तरीके से हमारे देश को लेके आगे जाएंगे? इस तरीके से तो इंडिया सुपर इंडिया नहीं, सुपर और नहीं बनने वाला, ये तो हम विल बी ब्रोकन इनटू पीसेस। Right. Okay, what is your appeal to the government as well as to the normal citizen of this country? What is their responsibility at this stage? सबसे पहले मैं सरकार से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप कॉम्युनलाइज करना बंद करें। आप इस तरीके से गंदी राजनीति करके, ओछी राजनीति करके इस देश को बांटने की कोशिश मत करें। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप देखिए देश का आज हालात क्या हो रहा है। आप अपोजिशन को ब्लेम कर रहे हैं लेकिन आपको खुद अपने गिरबान में झांकने की ज़रूरत है। और आम लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा, और ख़ासकर मैं अपने मुसलमान भाइयों से बात कहना चाहूँगा कि आप अश्योर्ड रहें, निश्चिंत रहें। अगर आपके ऊपर गोली चलेगी तो गोली खाने के लिए पहले हम आगे होंगे। मैं हिंदू हूँ लेकिन मैं कभी नहीं चाहता कि हिंदुस्तान जो है किसी मज़हब के नाम पर बटे। जितना हमारा ये मुल्क है उतना ही आपका भी मुल्क है, आपका भी इस मुल्क में खून शामिल है, आपने भी इस मुल्क के लिए इसकी आज़ादी की लड़ाई के लिए और हजारों हजारों साल तक हम साथ रहे, हमारी गंगा जमुनी तहजीब है। और इसीलिए आप बिल्कुल भी डर में मत रहें, हम आपके साथ खड़े थे, हैं और हमेशा खड़े रहेंगे। जी आपका नाम? जी मेरा नाम अब्दुल हादे, मैं यहीं दरियागंज से आया हूँ। मैं गवर्नमेंट से ये बोलना चाहता हूँ, इतने सालों से हमारे ही देश के अंदर माइनॉरिटीज़ के अंदर जो जुल्म हो रहे थे
दलितों के ऊपर जो जुल्म होता है उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया। अपने ही देश के दलित और माइनॉरिटीज़ जो सेफ नहीं है उनके बारे में आपने कुछ नहीं सोचा, और आपको दूसरे देशों के जो माइनॉरिटीज़ हैं उनकी फ़िक्र हो गई। पहले आपको पहले अपने देश के बारे में सोचना चाहिए था। शुरुआत घर से शुरू होती है। आप ये थोड़ी कि आप अपनी गली को छोड़ के दूसरों की गली साफ़ करोगे, पहले आप अपने गली साफ़ करोगे ना। तो मैं ये कहना चाहता हूँ पहले अपने देश पर ध्यान दीजिए, अपने देश की इकोनॉमिक्स को उठाइए। अगर आप चाहते हैं तो कर दीजिए, बाद में हमें कोई दिक्कत नहीं है। पहले आप अपने देश के माइनॉरिटीज़ को तो सुरक्षा दीजिए। हमें गाय के नाम पर मारा जा रहा है, कहीं कोई दलित भाई अगर घोड़े पर भी बैठ जाए तो उसे मारा जाता है कि नहीं हमारा अपमान हो रहा है। कई सारे दलितों को मंदिरों में भी नहीं घुसने दिया जाता, और कितने सारे आप केसेस हमारे सामने ही हैं कि गाय के नाम पर सिर्फ शक होने पर भी जान से मार दिया इंसान को। इससे शर्मनाक और क्या बात हो सकती है, बस ये कहना चाहता हूँ। थैंक यू सो मच। नेम प्लीज़। माय नेम इज़ सैयद इमाद जी। मैं यहाँ पे प्रोटेस्ट क्यों करने आए हैं? सॉरी, आज आप यहाँ पे प्रोटेस्ट क्यों करने आए हैं? देखिए, बचपन से हमें एक तराना हमारे घर वालों ने, हमारे टीचर्स ने याद कराया है कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलिस्तान हमारा। ये गुलिस्तान हर धर्म के लोग आपस में मिलकर बनाते हैं, और ये जो देश है हमारा वो प्यार और गंगा जमुना तहजीब वाला देश है। ये जो देश है आज के वक्त में जो रोड्स पर लोग उतर रहे हैं वो किसी धर्म के नहीं हैं, वो इंडियंस हैं। वो अपना राइट चाहते हैं, वो अपने देश को एकता को और अखंडता को बनाना चाहते हैं दोबारा। जिस तरीके से जामिया मिलिया इस्लामिया के बच्चों के ऊपर अटैक होता है, AMU पर अटैक होता है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जो भी करते हैं, जैसे असम के अंदर कुछ हुआ उन्होंने असम का कम्युनिकेशन ख़त्म कर दिया, फिर उसके बाद वो एक ट्वीट डाल देते हैं कि मैं असम के लोगों के साथ हूँ। ऐसे ही AMU के साथ हुआ, कम्युनिकेशन बिल्कुल बंद हो गया और लोग कह रहे हैं कि हम AMU के साथ हैं। ये कोई बात थोड़ी होती है कहने की। हमारा देश है, हमें प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है कि हमें डॉक्यूमेंट दिखाना पड़ेगा आपको कि हम हिंदुस्तानी हैं। हिंदुस्तानी थे, हिंदुस्तानी हैं और हिंदुस्तानी रहेंगे। जय हिंद। Myself Ehtisham Hashmi. I am practicing lawyer in Supreme Court of India since last 15 years almost, and I am one of the petitioner who challenged this unconstitutional act and Citizenship Amendment Act, which has been recently signed by our President of India. Yeah. And few important grounds on which we are challenging this unconstitutional act is since sheer violation of Article 21, Article 14. And Article 15 of our Constitution, as well as Preamble of our Constitution. As we all know that our Preamble starts from few important words like "We the people of India, having solemnly resolved to constitute India into sovereign, socialist, secular, democratic republic, and to secure all its citizens for justice, social, economical, and liberty of thought, expression, belief, faith, and worship." So these are few points on which we have challenged that act, and now matter is coming up for hearing tomorrow before Honorable Supreme Court of India, before Chief Justice Courts. I think it's listed as item 47. So I am just requesting all the members who participated in today's protest, please pray for us. Please pray for unity, integrity, and dignity of our country. Thank you so much. जी आपका नाम? मेरा नूर खान। ओके, आज आप क्यों प्रोटेस्ट करने आए हैं? इसलिए कि आज हमारा मुल्क है ना खतरे में, कि यहाँ इतनी नफरतें, इतनी एक दूसरे को नफरतें डाल दी हैं जिसकी वजह से ये मुल्क बहुत खतरे में हो गया है। जबकि गवर्नमेंट को ये चाहिए सबको लेके चले, जैसे एक गुलदस्ता होता है जिसमें हर तरह के फूल होते हैं, ऐसे ही हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब अच्छे लगते हैं उसमें, गुलदस्ते में अच्छे लगेंगे। अगर उसको जुदा कर देंगे, हम अलग अलग कर देंगे, तो गुलदस्ता नहीं बचेगा, वो ख़त्म हो जाएगा। तो गवर्नमेंट को चाहिए, हमारे प्रधानमंत्री को चाहिए, उनको एक साथ जोड़ें, और तरक्की जब भी हो सकती है इस मुल्क की, वरना कभी भी तरक्की नहीं हो सकती। गाड़ी होती है चार पहियों पर चलती है, एक एक पहिया कर दो कोई गाड़ी नहीं चलेगी, वो तो ख़त्म होगी गाड़ी। तो हमारे इनको नेताओं को, हमारे गवर्नमेंट को ये चाहिए सबको एक साथ लेके चलो। अच्छा, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए, ये तो आज़ाद मुल्क है, ये नहीं उसके लिए अलग है, उसके लिए अलग है, ये गलत है। मुसलमानों ने इसमें खून दिया है, आज़ादी में खून दिया है, सरदारों ने खून दिया है, हिंदुओं ने खून दिया है, तो ऐसे ही मुसलमानों ने दिया, उनका भी इतना ही हक है जितना है सबका है। तो गवर्नमेंट को चाहिए सबको एक साथ लेके चले, और नफरत की राजनीति को ख़त्म कर देनी चाहिए। आज दुनिया नफरत पर जा रही है, ख़त्म हो रही है। आप दूसरे को छोड़ दो, यहाँ आप अपना मुल्क है इसको एक बना के रखो। जो दुनिया अमेरिका में क्या हो रहा है, वहाँ नफरत हो रही है, इसराइल में क्या हो रहा है, वहाँ नफरत हो रही है, तो वो बर्बाद हो रहे हैं।
पाकिस्तान में क्या था, नफरत पे बर्बाद हो गया, तो पाकिस्तान की जो राजनीति यहाँ नहीं लानी चाहिए, यहाँ ये भी ख़त्म हो जाएगा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ गवर्नमेंट से कि यहाँ सबको साथ लेकर चलो, सबका हक है, सबको गले से लगाओ। मेरा नाम मोहम्मद सलमान है, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये पूछना चाहता हूँ कि नो NRC, नो CAB बिल। मैं मोदी जी से ये पूछना चाहता हूँ कि मोदी जी ने जो वादे करे थे हमसे कि हमारे अकाउंटों में 15-15 लाख रुपए आएंगे, 100 दिन में काला धन वापस लाया जाएगा, 2 करोड़ नौकरियाँ मिलेंगी, ये मोदी जी सिर्फ और सिर्फ ये जो कानून ला रहे हैं कि बाबरी मस्जिद का मसला, 3 तलाक का मसला, और ये अब ये CAB NRC, ये मोदी जी जो अपने वादे करे थे अमित शाह ने और मोदी ने, ये अपने वादों से बिल्कुल भटक गए। और ये जो अपनी आवाम का, ये इस हिंदुस्तान के आवाम का जो है सिर्फ ये ध्यान भटकाने वाली बात है, ये और कुछ नहीं है। तो मोदी जी मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जितना भी युवक है, हमारी जो इकनॉमी है वो 7.50 से लेकर के आज जो है 4.25 पर आ गई है हमारी इकनॉमी। हम उन मुल्कों की बात करते हैं जो पहले से ही गड्ढे में गिरे हुए हैं, हम अफगानिस्तान की बात करते हैं, हम पाकिस्तान की बात करते हैं हमारे गृह मंत्री अमित शाह, बांग्लादेश की बात करते हैं, जो जहाँ से कहीं तक सवाल हमारा बांग्लादेश से कंपेयर करने का नहीं होता। और मोदी जी जो है दुबई जाते हैं और दुबई की गोद में बैठ करके वहाँ पे दूध पीते हैं, वहाँ पे अवार्ड से उनको सम्मानित करा जाता है। तो सऊदी अरब के जाते हैं मोदी जी, वहाँ पे बैठ करके दूध पीते हैं। मैं कहना चाहता हूँ मोदी जी, आप ये दो मुंह के सांप मत बनिए कि पूरी दुनिया का मुसलमान जो है एक ही है, दुबई का हो, पाकिस्तान का हो, इंडिया का हो, आप वहाँ से अवार्ड लेते हो, सम्मानित होता है, तो मुसलमानों की तारीफ़ करते हो, आज तुम इस मुल्क से जो है मुसलमानों को निकालना चाह रहे हो। हमारे बड़ों ने इस मुल्क की आज़ादी के लिए खून दिया है, खून बहा है हमारे बड़ों का। अगर ये कानून आपको लागू करना है तो सबके लिए बराबर का होना चाहिए, और सबसे पहले लाल किशन आडवाणी को इस मुल्क से बाहर करना चाहिए, क्योंकि वो खुद पाकिस्तान से भाग कर यहाँ पर आए हैं। थैंक यू। ये थी लोगों की राय ऑन सिटीजन अमेंडमेंट बिल। हम द विवरण चैनल के माध्यम से सरकार से ये अपील करते हैं कि जो भी आप बिल पास करें वो लोगों के हित में बनाई जाए और सभी को ध्यान में रखते हुए बनाई जाए। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल द विवरण।